कराची एक्सपो सेंटर कन्वेंशन सेंटर है जहां पाकिस्तानी मसनूआत की बैन अल-अक़वामी सतह पर नुमाइश की जाती है। मरकज 6 हालों पर मुश्तमिल है। ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान भी मरकज में नुमाइशों में मदद करती है। कराची एक्सपो सेंटर की इमारतें मरकजी तौर पर एयर कंडीशन है, जिनमें बहुत से रिसत्तूरा और 2400 कारों के लिए पार्किंग। पाकिस्तानी फौज के हथियारों और आलात की नुमाइश आइडियाज, बैन अल-अक़वामी दिफाई नुमाइश और सेमिनार के थीम के तहत मुनक़िद की जाती है। ये 4 रोज़ा नुमाइश है। 2003 से माई कराची थीम पर मबनी नुमाइशें हर साल एक्सपो सेंटर कराची में लगाई जाती है, जहां कराची की कंपनियां और ताजिरों के साथ साथ गैर मुल्की नुमाइश कुनिंदगान अपनी मसनूआत की मार्केटिंग करते हैं। ये 3 रोज़ा नुमाइश कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री KCCI की जानिब से हर साल मुनक़िद की जाती है। मसनूआत तकरीबन 1 मिलियन ज़ायरीन के लिए नुमाइश के लिए पेश की जाती है। ये बिजनेस टू बिजनेस और बिजनेस टू कंज्यूमर मीटिंग्स के लिए एक प्लेटफार्म मुहैया करेगा। इस नुमाइश की अहमियत पर जोर दिया गया है क्योंकि शहर कराची को पाकिस्तान का माशी एक्सपो सेंटर कराची में नुमाइश का एक और नुमाया मौजू डान लाइफ स्टाइल है। इसे 2001 से डान मीडिया ग्रुप ने स्पॉन्सर किया है। एक्सपो सेंटर कराची में 3 रोज़ा नुमाइश में IT और टेली कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज की नुमाइश की गई है। एक्सपो सेंटर कराची को COVID 19/20/2021 के दौरान कराची के लोगों के लिए 24 घंटे वैक्सीनेशन सेंटर में नुमाइशें तिजारत के फ़रोग़ का सबसे मुअस्सिर ज़रिया है। दुनिया के मरूफ तिजारती मराकिज़ खरीदार बेचने वाले के तामुल की हौसला अफजाई के लिए मुस्तकिल नुमाइश की सहूलियात फराहम करते हैं। कराची एक्सपो सेंटर पाकिस्तान के तिजारती दारुल हुकूमत में वाक़े है। इसे कार ममालिक के पिछले सहन में होने, मशरिक वस्ता तक रसाई और दूसरे एशियाई ममालिक के लिए एक गेटवे का इम्तियाज़ हासिल है। कराची कोस्मोपोलिटन होने की वजह से जियोपॉलिटिकल तौर पर बैन अल-अक़वामी मार्केटिंग का जायका बढ़ाता है। कराची एक्सपो सेंटर बैन अल-अक़वामी मेयारात पर मबनी जदीद सहूलियात से आरास्ता है, जो एक मार्केट और अपनी एक दुनिया बनाता है। ये 3 आज़ाद मुंसलिक हालों पर मुश्तमिल है, जिसकी पैमाइश 6690 मुरब्बा मीटर 20 एरिया है। 2 हाल्स में 445 मुरब्बा मीटर